हेलो फ्रेंड्स, सौरभ इलेक्ट्रिशियन में आप लोग का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम इस स्विच बोर्ड को रिपेयर करने वाले हैं। इस स्विच बोर्ड में लाइन तो है, लेकिन इस इंडिकेटर में लाइट नहीं जल रहा है। ये देख सकते हैं, बल्ब सब में भी लाइट है। इस बल्ब को हम ऑफ करके दिखाते हैं अभी। ये देखिए, ये स्विच है इसका। ये देख सकते हैं, बल्ब ऑफ हो गया। ये देखिए, ऑन हो गया, यानी हमारा इस बोर्ड में लाइन है। तो चलिए, सबसे पहले हम इसे स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल सौरभ इलेक्ट्रिशियन को सब्सक्राइब करें, ताकि हमें इस तरह के वीडियो बनाने में आपकी सहायता मिलेगी। और अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी कोई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए देखते हैं इस बोर्ड को खोल के इस स्विच बोर्ड में क्या प्रॉब्लम है कि इंडिकेटर नहीं जल रहा है। ये देख सकते हैं, पूरी बोर्ड खोल चुकी है। ये देख सकते हैं, ये इंडिकेटर है, इसका वायर खुला हुआ है, इसलिए ये नहीं जल रहा है। हम आपको अच्छे से दिखा दें। ये देखिए, ये दोनों वायर जो ब्लैक वायर है, ये हमारा इंडिकेटर का वायर है। इसका कनेक्शन नहीं किया हुआ है, इसीलिए शायद ये नहीं जल रहा है। अगर ये ठीक होगा तो इसका कनेक्शन करने के बाद ये जलने लगेगा। तो चलिए हम इसे कनेक्शन करके देखते हैं। अगर आप एक नए इलेक्ट्रिशियन हो तो प्लीज़ लाइन काट के काम करें, अन्यथा ना करें, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी। और अगर आप इलेक्ट्रिक से जुड़ी थोड़ी बहुत जानकारी है आपके पास तो प्लीज़ सबसे पहले बोर्ड में से फेज वायर को निकाल के साइड में कर लें। इससे आप इलेक्ट्रिक स्विच बोर्ड में बड़ी आसानी से काम कर सकते हैं। अन्यथा बिना हटाए फेज वायर को इलेक्ट्रिक शॉक लगने की संभावना रहती है। ये देख सकते हैं, इस स्विच बोर्ड में लाइन है। आप टेस्टर से इस तरह चेक कर सकते हैं। ये जो ब्लैक वायर एक टेप लगा हुआ है, ये हमारा फेज वायर है। हालांकि इसमें 2 टेप लगाना चाहिए था, पर इसमें एक ही टेप लगा हुआ है। और ये देख सकते हैं, ये ब्लैक वायर न्यूट्रल वायर है। ये देखिए, इसमें लाइट ग्लो नहीं होगा। और ये हमारा इंडिकेटर के वायर हैं, छोटे छोटे हैं। इसे हमें लूपिंग करना होगा, तभी ये न्यूट्रल तक पहुंचेगा एक वायर। और एक वायर से हमें फेज देना होगा, तब ये इंडिकेटर का लाइट ग्लो होगा। और हम आपको बता दें कि हम एक प्रोफेशनल इलेक्ट्रिशियन हैं, इसलिए हम चालू लाइन में काम कर रहे हैं। अगर आप भी एक प्रोफेशनल इलेक्ट्रिशियन हो तभी इस तरह चालू लाइन में काम करें, अन्यथा थोड़े बहुत जानकारी वाले भाई हैं तो फेज वायर को हटा के काम करें। तो चलिए, अब हम एक वायर का टुकड़ा लेते हैं और इंडिकेटर के वायर के साथ कनेक्ट करते हैं। ये देखिए, ये हम एक वायर के टुकड़ा ले लिए हैं। इसे हम कोई भी एक वायर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं आप, और न्यूट्रल वायर के साथ इसे हम कनेक्ट करना है। इसे अच्छे तरह से सेफ्टी टेप लगा देंगे ताकि ये खुले ना। अब हम इसे इस न्यूट्रल वायर के साथ कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले इसे निकाल लेते हैं, इससे कनेक्ट करने में आसानी होगी। दोनों को एक साथ लूप करेंगे और फिर सॉकेट में इन कर देंगे। लास्ट से पहले एडजस्ट कर लेते हैं इसे। इसका मुंह बन जाएगा तो ये सॉकेट के अंदर आराम से चल जाएगा। ये देखिए, अब इसे हम इन करेंगे। अब स्क्रू को अच्छे से कस देंगे। ये देख सकते हैं, अब इंडिकेटर में हमारा न्यूट्रल चला गया है इस बोर्ड से। अब हमें फेज वायर इससे कनेक्ट करना है। ये देख सकते हैं, फेज वायर इस छोटा वायर में भी चल जाएगा, पहुंच जाएगा। अगर ये इंडिकेटर सही होगा तो फेज वायर में टच करते ही ये इंडिकेटर ग्लो करने लगेगा। अब देखते हैं इसे टच करके। ये देखिए, इंडिकेटर ग्लो करने लगा, यानी इंडिकेटर सही था। अब हम इसे अच्छे से टाइट कर देंगे। ये देख सकते हैं, इंडिकेटर जलने लगा।
अगर इस तरह के स्विच बोर्ड का कंप्लीट कनेक्शन का वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें। और आशा करता हूं कि इस वीडियो में आप इंडिकेटर का कनेक्शन करना सीख गए होंगे। इंडिकेटर में कुछ नहीं करना होता है। इंडिकेटर को चालू करने के लिए हमें सिर्फ न्यूट्रल और फेज का कनेक्शन देना होता है। जिस तरह हम एक बल्ब को कनेक्शन करते हैं ठीक उसी प्रकार इंडिकेटर का भी कनेक्शन होता है। फेज और न्यूट्रल से जलता है ये। चलिए अब हम इस बोर्ड को लगा देते हैं।